यार आज तो बुड्ढी को सबक सिखाना ही पड़ेगा। पटाखे को जला के बर्तन के नीचे रख देता हूँ। दादी तैयार है खाना। अरे मेरा मनपसंद खाना। अरे नजर मत डाल, सब मिल बांट के खाएंगे। हाँ हाँ पेट भर के खाओ, भूख खड़ो, जब फटेगा तो पता चलेगा। अरे चमन वहाँ पर क्या कर रहे हो, जल्दी से इधर आ जाओ। अरे नहीं दादी तुम लोग खाओ, मुझे शर्म आती है। ओ तो तुम्हें शर्म आते हैं, अच्छी बात है। अरे दादी ये चमन है ना बहुत ही अच्छा बंदा है। अरे नहीं यार, उस दिन देखा था ना मेरे पीछे पटाखा फोड़ दिया था यार। क्या हो रहा है, अभी तक पटाखा फटा नहीं। सुन गोलू, चमन जो है ना दिल का बहुत ही अच्छा है, लेकिन थोड़ा शरारती करता है, मानता हूँ। बातें मत करो, जल्दी से खाओ, टाइम का टाइम हो गया है। ये पटाखा कब फूटेगा यार। चमन बेटा हम लोग चलते हैं, खाना हो गया। अरे हाँ मेरा भी हो गया, चलो जाके देखता हूँ क्या हुआ। अरे दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, मेरा ही मुंह काला हो गया है।